हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मील टाइम किचन। फ्रेंड्स, आप सबको पता है कि मॉनसून का सीजन चल रहा है और इस सीजन में हमें चाय पीना बहुत ही अच्छा लगता है। और चाय अगर मसालेदार हो तो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके लिए मैं आज आप सबके लिए चाय मसाला की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस चाय मसाला के काफ़ी बेनिफिट्स भी हैं। इसमें मैं ये मसाले यूज़ कर रही हूँ जो अक्सर हमारी किचन में पाए जाते हैं। तो चलिए जल्दी से देखते हैं इसे कैसे बनाना है। मैं यहाँ पर 100 ग्राम मसाले के हिसाब से इसे रेडी कर रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पर 3 बड़े चम्मच सौंफ के लिए हैं। 6 से 7 मैंने यहाँ पर छोटे दालचीनी के टुकड़े लिए हैं। 20 से 25 ग्राम इलायची, थोड़ी सी काली मिर्ची लेंगे साबुत, 3-4 मोटी इलायची और थोड़ा सा लौंग, केसर के कुछ धागे और मैंने यहाँ पर एक जायफल लिया है। जायफल को हम टुकड़ों में काट लेंगे। और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सौंठ पाउडर भी लिया है। अब हम ये सारे मसाले ड्राई रोस्ट करेंगे। इसे हम लो फ्लेम पे करेंगे। इसे 1 से 1.5 मिनट तक ही करना है, ज्यादा करने की जरूरत नहीं है। मसालों में नमी होती है, हमें इसे इसलिए ड्राई रोस्ट करना है। अब इसे हल्का ठंडा करने के बाद हम इसे एक मिक्सी में इसका पाउडर बना लेंगे। सारे मसाले मिक्सी के जार में डाल के जो हमने सौंठ पाउडर लिया है उसे भी थोड़ा सा डाल देंगे। मैंने यहाँ पर 1 छोटा चम्मच ही डाला है। अगर ज्यादा मसाला बना रहे हैं तो उसे आप प्लस भी कर सकते हैं। देखिए इस तरह से इस मसाले का पाउडर बनकर तैयार है। अब इसे ठंडा करके आप किसी भी इसको जार में डाल सकते हैं, ये खराब नहीं होता। इतने मसाले में मैंने 100 ग्राम पाउडर तैयार किया है। अब हम चाय बनाएंगे। चाय बनाने के लिए मैंने एक फ्राई पैन लिया है। हम 1 कप पानी डालेंगे। और 1 टेबलस्पून चाय की पत्ती, एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर चीनी डालेंगे। अगर आप गुड़ की शक्कर वाली चाय पीना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं। पानी को अच्छे से बॉयल आ चुका है। हम इसे एक बार चम्मच से इससे अच्छे से हिला लेंगे। इसमें हम 1 कप दूध भी डालेंगे। जो हमने मसाला तैयार किया है इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे। मसाला डालकर हम इसे अच्छे से हिला लेंगे।
चाय को हम थोड़ी देर सिम पर ही पकाएंगे अच्छे से। चाय बनकर तैयार है। अब हम इसे छन्नी से छान लेंगे। ये मसाला हमारी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाता है और इस सीजन में अक्सर बड़ों को या बच्चों को कफ कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है, तो हम इस चाय को दिन में 2 से 3 बार पी सकते हैं। काफी आराम मिलता है। और मसालों का इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ रहा है। चाय की खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। अब हम इसे पीकर देखेंगे ये कैसी बनी है। चाय तो वाकई में बहुत ही अच्छी बनी है। ये है असली कुल्हड़ वाली ढाबा स्टाइल चाय। आप सबको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।